أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। वेलकम आपको हमारे चैनल एक्सीलेंट एडी पर। हमारा जो ये चैनल है वो कंप्यूटर रिपेयर करने के मुतल्लिक है। आपको कोई भी सवाल कंप्यूटर रिपेयर करने के मुतल्लिक हो तो आप हम से कमेंट्स बॉक्स में रब्ता कर सकते हैं। आज का जो हमारा ये वीडियो है वो किस तरह से आप लैपटॉप को अपग्रेड कर सकते हैं इसके मुतल्लिक है, तो आपने इसको शुरू से लेकर आखिर तक ज़रूर देखना है। चलो चलते हैं आज हम अपने टॉपिक की तरफ। आपने लैपटॉप के बैक की तरफ से जो ये कवर है इसको पहले रिमूव करना है। तो इसको रिमूव करने के लिए इसके नीचे रबर लगी है उसको निकालना है। रबर के नीचे स्क्रू लगे हैं, उसको निकालने के बाद इस तरह से आप बैक कवर को निकाल सकते हैं। तो अभी इसके अंदर हम ये जो HHD है इसको निकालने के बाद इसके अंदर M2 SSD हार्ड डिस्क लगाएंगे और इसके अंदर जो 4 GB DDR4 रैम लगी हुई हैं उनमें से एक को निकाल के उसकी जगह पे हम 8 GB DDR4 रैम लगाएंगे। जो इसके अंदर रैम लगी हुई है वो DDR4 और इसकी बस स्पीड है 2666। तो इसमें से हम एक जो है 4 GB रैम उसको निकालेंगे और उसकी जगह पे 8 GB रैम हम लगाएंगे और 1 TB HHD हार्ड डिस्क को निकालेंगे और इसकी जगह पे हम M2 SSD हार्ड डिस्क लगाएंगे। क्योंकि ये जो हमारे पास Core i5 8 जनरेशन लैपटॉप है इसके अंदर डबल ऑप्शन है, इसके अंदर आप M2 भी इंस्टॉल कर सकते हैं। तो हम इसके अंदर HHD की जगह निकालने के बाद इसके अंदर हम M2 SSD हार्ड डिस्क लगाएंगे। इस तरह से हमने इसका जो पुराना हार्ड डिस्क है उसको निकाल लिया है और उसकी जगह पे हमने M2 SSD हार्ड डिस्क को लगा दिया है। और 4 GB रैम निकालने के बाद इसकी जगह पे हम 8 GB रैम को लगाएंगे और इस तरह इसके अंदर जो टोटल 12 GB रैम होगी और M2 SSD हार्ड जो है उसको हम इंस्टॉल करेंगे।
इस तरह से आप सिस्टम को अपग्रेड कर सकते हैं। अभी हम इसके अंदर जो नया विंडो इंस्टॉल करेंगे। आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो आप इसको लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। इंशाल्लाह अगली वीडियो में हम आपसे मिलेंगे, तब तक के लिए हमें दें इजाज़त। ओके, अल्लाह हाफिज़। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।